अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मुनीर इलेक्ट्रिक यूट्यूब चैनल में आपको खुशामदीद। मैं हूँ फजल मुनीर। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। ये एक फ्रिज है, कूलिंग नहीं करती। इसकी चार्जिंग लाइन, डिस्चार्जिंग लाइन वगैरह सब कुछ ठीक है। कंप्रेसर भी ठीक है, आपके सामने ठीक करती है इंशाल्लाह। अंदर से देखती है, अंदर देखा तो इसकी ये नीचे साइड वाली फ्लैट जो है इसकी, आपको यह टांका नज़र आ रहा होगा, ये वाला लीकेज है। तो उसको चेंज करके इंशाल्लाह आपको दिखाती है। ये वाला भी देख ले, ये वाला ठीक है, लेकिन पहले वाला लाइन जो है वो ठीक नहीं था। अभी हमने नया फ्लैट लगाया, बाहर लाइन बाहर निकाल की इसको अभी इसके साथ वेल्ड करना है और इनको इनके साथ वेल्ड करना है। कोई मसला नहीं, एक को दो से या दो को एक से मिलाया जाए, कोई प्रॉब्लम नहीं। आप जिस तरह से आसानी हो उससे आप कर ले। कंप्रेसर है, ये कंप्रेसर से ऑयल निकाल के उसको आग की मदद से गर्म करेंगे ताकि अंदर अगर कोई पानी का खतरा वगैरह हो तो वो ख़त्म हो जाए। ये हमने टांका लगाया है, नीचे वाली प्लेट को ऊपर वाली ऑपरेटर से कनेक्ट किया है। ऊपर वाली ऑपरेटर आप देख सकते हैं। अभी चार्जिंग लाइन वगैरह सब कुछ लगा लिया है। ये जाली इसके साथ अंडर बॉडी लाइन के साथ लगाना है इस पाइप की मदद से। ये आप देख रहे हो ना, कापर के बने हुए। इसमें ये कॉलर बनाना बहुत लाजमी है और ये इस टूल से हम बनाएंगे। आप देखिए, अगर आपके पास ये टूल्स नहीं है तो आप नुक प्लास की मदद से भी कर सकते हो, लेकिन ये बहुत अच्छी बनाती है। बाज़ार से बआसानी मिलती है, तकरीबन 1100-1200 रुपये में। ये देखिए, इस तरह से आपने बनानी है इस चीज़ से। इसको रिवर्स करती है, आपको दिखाती है किस तरह ये कॉलर हमने इस पाइप पे बनाया। देखिए, अब ये माशाल्लाह बहुत अच्छी तरीके से बन गया, क्योंकि ये इसका टांका जो है वो 100% अच्छी काम करती है। टांका लगाया, सब कुछ माशाल्लाह अच्छी तरीके से ठीक हो गया। फ़िल्टर भी चेंज किया। इधर हमने इसको एलपीजी गैस दिया है, ये आप देखिए। बस आपने इतना प्रेशर देना है तकरीबन 5-6 घंटे के लिए, फिर और प्रोसेस आपको दिख। तो 5 घंटे के बाद हमने एलपीजी गैस का प्रेशर चेक किया, बिल्कुल वही जगह पर है माशाल्लाह। इसका मतलब ये हुआ कि कोई लीकेज वगैरह नहीं है। अभी एलपीजी गैस निकाल के इसका विकेम करेंगे और इसके बाद इंशाल्लाह गैस चार्ज करेंगे। विकेम आप अपने कंप्रेसर की से भी कर सकते हो, अगर आपके पास विकेम पम्प है तो उससे कर ले, कोई मसला नहीं। लेकिन विकेम अच्छी तरीके से करना है, तकरीबन 15-20 मिनट तक। ये हमने टाइट किया, लीड लगा के। अभी वाल को खोलती है ताकि एलपीजी गैस सारे के सारे निकल जाए। कंप्रेसर को हमने स्टार्ट किया है, अभी सुई तकरीबन 0 पर आ चुकी है, गैस निकल चुका है और सुई तकरीबन मनफी पर चला गया है। अच्छी तरीके से माशाल्लाह विकेम हो चुका है। अभी देखती है कि कोई गैस या अंदर की हवा तो नहीं रही। बिल्कुल आवाज़ से पता चलता है कि विकेम अच्छी तरीके से हो चुका है। अभी विकेम का लीड निकाल के 134 गैस के सिलेंडर पर लगाती है। अच्छी तरीके से इस तरफ से आपने टाइट करना है, यह ध्यान रख के। और इस साइड से आपने थोड़ी सी हवा निकालनी है ताकि पाइप के अंदर जो ऑक्सीजन या एलपीजी गैस हो वो निकल जाए। निकाल के अभी टाइट किया। अभी वाल को खोलती है। सबसे पहले इसका विकेम जो है ना उनको तोड़ना है, 0 पर लेना है और कम गैस देना है, तकरीबन 15-20 प्रेशर देना है। कंप्रेसर स्टार्ट होने के बाद फिर आपने गैस को पूरा करना है। अभी फ्रिज को स्टार्ट करते हैं। फ्रिज को माशाल्लाह हमने स्टार्ट किया, कांटा सुई तकरीबन 0 पर आ चुकी है। अभी देखते हैं, कंडेंसर माशाल्लाह थोड़ी थोड़ी गर्म होना शुरू हो चुका है। अंदर की तरफ भी देखते ही गैस आवाज़ करती है कि नहीं, कोई चौक तो नहीं। माशाल्लाह आवाज़ आ रही है, इस पर आइस आना भी शुरू हो चुका है। कूलिंग माशाल्लाह स्टार्ट हो चुका है। गैस को पूरा करेंगे।
सुई भी बार बार आपने देखना है। बस तकरीबन 8, 9, 10 के हिसाब से आपने प्रेशर देनी है, बाहर टेम्परेचर के हिसाब से। अगर गर्मी ज़्यादा हो तो फिर ये तकरीबन 14-15 पर चार्ज होता है, लेकिन आजकल गर्मी इतनी नहीं, माशाल्लाह कंडेंसर अच्छी तरीके से गर्म हो रहा है, कोई चौक वगैरह नहीं, बिल्कुल अच्छी तरीके से फ्रिज माशाल्लाह कंप्लीट हो चुका है। अभी अंदर देख के आपको इसका आइस हम कोशिश करते हैं कि आपको दिखा सके। ये देखिए इस पर डिफ्रीज़र एवापोरेटर पर आइस आना भी शुरू हो चुका है और फ्रिज माशाल्लाह कंप्लीट हो चुका है। 3-4 घंटे फिर भी स्टार्ट करेंगे। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। जो पूछना है व्हाट्सएप के ज़रिए हमसे पूछ सकती है। अल्लाह हाफ़िज़।